डैम, मुझे आज पता चला कि जब हम स्नीज करते हैं तो हम ब्लेस यू बोलते हैं सामने वाले के लिए। तो मैं ये रील बना रहा हूँ क्योंकि मेरे घर वाले मुझे फोर्स कर रहे हैं, इसलिए बताता हूँ, फॉलो कर लेना। इसके पीछे एक पुरानी बिलीफ है। तो 6th सेंचुरी में जब यूरोप में प्लेग करके बीमारी फैली हुई थी और स्नीजिंग को प्लेग का पहला सिम्टम माना जाता था, तो एक पोप ग्रेगरी 1 करके एक इंसान था, तो वो बोलता था कि लोगों को गॉड ब्लेस यू बोलो जब भी वो स्नीज करें। तो धीरे धीरे ये रिलीजियस फ्रेज एक कॉमन सोशल हैबिट बन गया। तो आप 100 बार खा दो तो किसी को कुछ फर्क नहीं पड़ता, पर एक आंसू कर दो तो पूरा स्कूल ऑफिस ब्लेस यू करने लगता है। अगर ये नया था तो सीमा और वेरीज लाइक करें और नोबड़े दूर रहें। ओके बनाए।